तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। अगर मैं बता दूं मेरे दिल में क्या है, तो मुझसे निगाहें। तो चलिए शुरू करते हैं। यह बीमारी फैल रही है, आपसे निवेदन है, सावधान रहे, सतर्क रहे। बिना हिले पूरा इंस्टाग्राम हिलाने का घमंड है। थोड़ा वेट कीजिए, जल्द ही राष्ट्रगान शुरू किया जाएगा।